Good morning, students. Welcome to the class of company law. So I hope in the last class you have revised what we have studied, what is company. So in today's class, we'll continue with the first chapter. And our topic for today will be what is the difference between a company and partnership firm. And the next thing that we'll be talking about will be the main and very important topic, lifting the corporate veil. So let's start. Students, our topic will be distinguish between company from partnership firm. So company and partnership firm mein kya difference hai? You all know that company kya hai? It's an association of person. It has separate legal entity. Humne last class mein aur iske kya characteristic features padhe the? That company has perpetual succession. We can transfer shares in company. And one very important thing that we have studied, that company, in company we have very limited liability. So let's look at the difference between, number one, mode of creation. First point says that company is registered under which act? Companies Act 2013. Whereas in partnership firm, there is no obligation to register it. It is not compulsory to register a partnership firm in Partnership Act 1930. So, पहला डिफरेंस हमें ये क्लियर हो गया दैट कंपनी को रजिस्टर कराना इम्पोर्टेंट है अंडर विच एक्ट कंपनीज एक्ट 2013 एंड अंडर पार्टनरशिप फर्म हम रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं बट इट इज नॉट कंपल्सरी एंड अगर हम रजिस्टर कराते हैं तो इट विल बी रजिस्टर्ड अंडर विच एक्ट पार्टनरशिप एक्ट 1932 राइट स्टूडेंट्स नेक्स्ट पॉइंट इज लीगल स्टेटस कंपनी वी नो दैट कंपनी has a separate legal entity. हमने पढ़ा था that company is an artificial person. ये एक law में हम register कराते हैं. It has perpetual succession. Perpetual succession का क्या meaning है? That partners may come and go and company will remain forever. आपकी जो company है वो हमेशा ही continue रहेगी. चाहे आपके partners की insolvency हो, death हो, partners are not separate, no perpetual succession. तो अगर कोई भी partner insolvent हो जाता है या अगर partners की death हो जाती है तो partnership firm की जो life है ना वो वहीं खत्म हो जाती है जो firm है वो dissolve हो जाती है. Partnership firm में perpetual succession नहीं होता. Next base of difference is liability of members. अब students हमें पता है कि company में जो members होते हैं वो सिर्फ अपने share की value के लिए ही liable होते हैं. इसका क्या मतलब है सपोज करो मैंने एक कंपनी खोली पब्लिक कंपनी. पब्लिक कंपनी का मतलब है देयर विल बी लॉट ऑफ मेंबर्स बहुत सारे पब्लिक जो है वो सब्सक्राइब कर सकती है शेयर्स. तो इन दैट केस अगर एक पर्सन ने 1 लाख के शेयर सब्सक्राइब करे तो उसकी लाइबिलिटी सिर्फ 1 लाख रुपीस की है. जितने के शेयर्स उसने परचेज करे हैं उतना ही अमाउंट उसने कंपनी को देना है. तो कंपनी में मेंबर्स की लाइबिलिटी इज वेरी लिमिटेड टू द अमाउंट ऑफ अनपेड वैल्यू ऑफ द शेयर्स. Whereas in partnership firm, unlimited joint and several liabilities. हमने पढ़ा है कि partnership firm में क्या होता है अगर profits equal हैं तो losses भी equal हैं. तो जो partners हैं उनकी liability unlimited है. Right? Next point is authority. Divorce between ownership and management. Management managed by board of directors who are the representative of the members. ओनरशिप एंड मैनेजमेंट आर कॉमन. स्टूडेंट्स कंपनी में हमने देखा था कि जो कंपनी के ओनर्स हम किनको बोलते हैं शेयर होल्डर्स आर द ओनर्स ऑफ द कंपनी और जो कंपनी को चलाते हैं जो रन करते हैं उसके ऑपरेशंस दे आर कॉल्ड द मैनेजर्स और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. तो जो हमारी कंपनी होती है उसमें दोनों चीजें बहुत डिस्टिंक्ट हैं. इट मीन्स कि जो कंपनी है हम
between these two, the ownership and the management in company, whereas आपकी जो partnership firm है ये इसमें common रहेगा. आपके partners ही owners हैं and they are the managers. Partners have the right to take part in the management. अब company में जो shareholders हैं so they don't have the right to take part in the management. ये voluntary है कि अगर आपने company में board of directors रखे हैं तो वो ही manage करेंगे. Whereas in partnership firm कोई सेपरेशन नहीं है, ओनरशिप एंड मैनेजमेंट दोनों ही पार्टनर्स के हाथों में है. आई थिंक दिस पॉइंट इज क्लियर. अथॉरिटी. सो नेक्स्ट इज ट्रांसफर ऑफ शेयर्स. पब्लिक कंपनी फ्रीली ट्रांसफरेबल, प्राइवेट कंपनी ट्रांसफरेबल विद अ फ्यू रिस्ट्रिक्शंस. अब कंपनी हमें पता है दो टाइप की होती है. देयर आर टू टाइप्स ऑफ कंपनी. वन इज अ पब्लिक कंपनी और एक हमारी होती है प्राइवेट कंपनी. जो पब्लिक कंपनी है उसके शेयर्स फ्रीली ट्रांसफरेबल है. जैसे आप देखते हो म्यूचुअल फंड्स और ये सारे जितने भी हमारे ये ट्रेडिंग होती है इसमें शेयर्स ट्रांसफर होते हैं. यू कैन ट्रांसफर योर शेयर फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर इन अ पब्लिक कंपनी. आप प्राइवेट कंपनी में भी शेयर्स ट्रांसफर कर सकते हो बट देर आर सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस. वेयर एज इन पार्टनरशिप फर्म ऑर्डिनरली नो राइट ऑफ ट्रांसफर बाय अ पार्टनर. सो इन पार्टनरशिप फर्म में कोई राइट नहीं है कि आप अपने शेयर्स जो है वो ट्रांसफर करो. नेक्स्ट पॉइंट इज नंबर ऑफ मेंबर्स. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. ये आपको लाइक फॉरएवर के लिए याद रखना चाहिए. इट्स अ गुड जनरल नॉलेज कि कितने मेंबर्स होते हैं पब्लिक कंपनी में, प्राइवेट कंपनी में और पार्टनरशिप फर्म में. क्या लिमिट है एज पर कंपनीज एक्ट 2013. सो पब्लिक कंपनी बनाने के लिए आपको मिनिमम 7 मेंबर्स चाहिए एंड मैक्सिमम जितने भी आप अपने शेयर्स अलॉट करना चाहते हो. वेयर्स इन प्राइवेट कंपनी मिनिमम कितने होने चाहिए 2 एंड मैक्सिमम 200. सो ये स्टूडेंट्स कीप इट इन माइंड कि पब्लिक कंपनी में मैक्सिमम अनलिमिटेड शेयर्स होंगे एंड प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम 200, मिनिमम 2. वेयर्स इन पार्टनरशिप फर्म मिनिमम कितने होने चाहिए 2 एंड मैक्सिमम 50. राइट, आई होप दिस इज क्लियर. Next is legal formalities. Statutory books have to be maintained. Audit of accounts is compulsory. Documents and required information to be filed. अब देखो जो company है वो legal entity है. If जब भी कोई चीज एक legal entity होगी so there will be every documentation, सारी information आपको provide करना होगा. Audit होगा accounts का compulsory. Whereas in partnership firm, जब वो एक legal entity नहीं है क्योंकि कंपलसरी नहीं है कि आप रजिस्टर कराओ पार्टनरशिप को. सिंस इट इज नॉट अ लीगल एंटिटी तो उसका रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं है तो ऑडिट भी कंपलसरी नहीं है. तो पार्टनरशिप फर्म में क्या डिफरेंस हो गया कि इतनी डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, ऑडिट नहीं होता है. वेयर एज कंपनी में ये सारी लीगल फॉर्मेलिटीज हमें फॉलो करनी होती है. सो नेक्स्ट पॉइंट इज रिसोर्सेज. Large and unlimited resources, especially in case of public companies, as funds can be raised from the public. अब public company है तो आप बहुत सारा पैसा, you can raise a lot of money, आप बहुत सारी money raise कर सकते हो. Whereas in partnership firm, आप public से money raise नहीं कर सकते, so आपके लिए business करने के लिए जो resources हैं वो भी limited है. In partnership firm. Conduct of affairs. Affairs of a company are conducted as per the company's act. Affairs of a company means जो भी business transactions हैं वो सारे companies act के according ही चलेंगी because it is registered under that act. Whereas in partnership firm, partners may carry any business as they decide so long it is not illegal. So पार्टनर्स के पास राइट है, अथॉरिटी है कि वो कोई भी बिजनेस कैरी कर सकते हैं, कोई भी बिजनेस रन कर सकते हैं. ओनली थिंग दैट हैज टू बी केप्ट इन माइंड दैट इट शुड नॉट बी एनी इलीगल बिजनेस. नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट इज डिसोल्यूशन. मे बी डिसॉल्व ओनली अकॉर्डिंग टू द प्रोविजंस ऑफ द लॉ, यूजली बाय एन ऑर्डर ऑफ द कोर्ट. डेथ ऑफ मेंबर्स डज नॉट डिसॉल्व द कंपनी. Whereas in partnership firm, dissolution by agreement, by notice or by court, death of a partner dissolves the partnership. Students, if you remember, हमने last class में पढ़ा था, जो company है,
हमने पढ़ा कंपनी का परपेचुअल सक्सेशन है, तो इसका क्या मतलब है कि कंपनी कभी भी अपने आप डिसॉल्व नहीं होगी, पार्टनर्स की डेथ हो जाए या इंसैनिटी हो जाए या पार्टनर्स इंसॉल्वेंट हो जाए. द ओनली वे अ कंपनी कैन बी डिसॉल्व इज थ्रू बाय एन ऑर्डर ऑफ द कोर्ट. सिर्फ कोर्ट के पास पावर है टू टर्मिनेट और टू डिसॉल्व अ कंपनी. अगर कोर्ट से ऑर्डर आ जाते हैं दैट दिस कंपनी is no longer valid, then only a company can be dissolved. Whereas partnership firm में क्या है कि अगर आपके partners insolvent हो जाते हैं या partners की death हो जाती है या partners are not that much capable enough या insanity कह लो, तो in that case if they are not of any sound mind, तो in that case उनकी agreement से partners के या notice से या अगर court का order भी आ गया, in that case partnership firm dissolve. Between company and the partnership firm. So now the very last topic of the first chapter, and which is also a very important one from the examination point of view, ये बहुत important topic है, आप इसको बहुत अच्छे से समझना. Lifting the corporate veil, very important topic. So lifting the corporate veil क्या होता है, what is its meaning? सबसे पहले वन थिंग जो हम अपने माइंड में लेकर चलेंगे कि अभी तक हमने ये पढ़ा दैट अ कंपनी इज अ सेपरेट लीगल एंटिटी डिस्टिंक्ट फ्रॉम इट्स मेंबर. आई रिपीट, अ कंपनी इज अ सेपरेट लीगल एंटिटी डिस्टिंक्ट फ्रॉम इट्स मेंबर्स. हमने लास्ट क्लास में भी ये डिस्कस करा एंड आई ऑल्सो रिपीट इट अगेन कि कंपनी क्या है, एक सेपरेट लीगल एंटिटी है. इसका क्या मतलब है कि आपके जो कंपनी के मेंबर्स हैं जिनको हम कहते हैं शेयर होल्डर्स, और जो कंपनी है ये दोनों एक डिफरेंट एंटिटी है. मतलब कि जो कंपनी है उसके पास पावर है टू एक्वायर अ प्रॉपर्टी, टू परचेज एनी लैंड, बिल्डिंग, एनीथिंग, एनी एसेट इन इट्स ओन नेम. सो कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, उसके पास अपनी पावर्स हैं. और जो कंपनी के मेंबर्स हैं दे आर डिफरेंट एंटिटी. कंपनी के जो मेंबर्स हैं वो कंपनी के लिए क्रेडिटर्स हैं. क्यों क्रेडिटर्स हैं? बिकॉज कंपनी में उन लोगों ने, कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं उन्होंने मनी इन्वेस्ट करी है. सो कंपनी के लिए एक ये लायबिलिटी है, एक ऑब्लिगेशन है उसके शेयर होल्डर्स, राइट? तभी आप देखोगे कि हमारी बैलेंस शीट में हम लायबिलिटी साइड में शो करते हैं, जितने भी हमारे शेयर होल्डर्स का कैपिटल होता है. So, a company, persons who are in fact the beneficial owners of the corporate property, the person behind the company are disregarded once they have formed a company and given to their association the status of a legal entity. The general principle laid down in Solomon versus Solomon is followed, that a company is duly formed and registered as a separate legal entity, and it is independent person with its own rights and liability distinct from its shareholders. So students, lifting the corporate veil kya kehta hai? हमें ये पता है कि अभी तक हमने पढ़ा दैट कंपनी इज अ सेपरेट लीगल एंटिटी. कंपनी एक इंडिपेंडेंट पर्सन है. कंपनी हैज इट्स ओन राइट्स एंड लाइबिलिटी जो उसके शेयर होल्डर्स से बहुत डिस्टिंक्ट है. बट लिफ्टिंग द कॉर्पोरेट वेल कहता है कि देर आर सर्टेन सिचुएशंस, कुछ सिनेरियोज ऐसे होते हैं जब आपको ये जो सेपरेट लीगल एंटिटी का जो भी कंसेप्ट है उसको लिफ्ट करना होता है. लिफ्ट मीन्स आपको इसको हटाना होता है. तो अब हम वो सिनेरियोस, दैट केसेस वी आर गोइंग टू स्टडी, कि जहाँ पर हम कहेंगे कि हम कंसिडर नहीं करेंगे कि कंपनी जो है वो सेपरेट लीगल एंटिटी अपने मेंबर्स से, वी विल कंसिडर देम वन, कि जो मेंबर्स हैं और जो कंपनी है वो एक ही है कुछ सिनेरियोस में. However, there are certain cases when the corporate veil of company will be probed into and the veil is lifted. जो हम कहते हैं कंपनी डिस्टिंक्ट है अपने मेंबर से, जो हमारा अभी तक का हमारी अंडरस्टैंडिंग है, और जो कंपनीज एक्ट भी कहता है दैट कंपनी इज अ सेपरेट लीगल एंटिटी फ्रॉम इट्स मेंबर्स, बट देर आर सर्टेन सिनेरियोस, सर्टेन केसेस जहाँ पर हम इस जो भी हमारा फैक्ट है इसको लिफ्ट करेंगे. इसको हम बोलते हैं लिफ्टिंग द कॉर्पोरेट वेल, जब हम कहते हैं कि कंपनी
cases under judicial interpretation, cases under statutory provisions. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे cases under judicial interpretation. अंदर हमारे पास बहुत सारे अंदर सब हेडिंग्स हैं. नंबर वन इज डिटर्मिनेशन ऑफ कैरेक्टर ऑफ कंपनी, कंपनी एक्टिंग एज एजेंट ऑफ शेयर होल्डर्स, बेनिफिट ऑफ रेवेन्यू, इवेजन ऑफ पर्सनल एंड स्टैट्यूटरी एब्लिगेशन एंड सो ऑन. सो लेट्स स्टार्ट वन बाय वन, देन आई थिंक आपको ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी. सो फर्स्ट हमारा जो टॉपिक है, फर्स्ट सब हेडिंग जो केस है जिसमें हम कहते हैं कि दैट कंपनी इज सेम एज इट्स मेंबर्स एंड कंपनी इज नो लॉन्गर अ सेपरेट लीगल एंटिटी. सो फर्स्ट है हमारा डिटर्मिनेशन ऑफ कैरेक्टर ऑफ कंपनी. डिटर्मिनेशन ऑफ कैरेक्टर ऑफ कंपनी इन केस इट इज सस्पेक्टेड दैट द कंपनी इज ओन बाय द एनिमीज ऑफ द कंट्री, द कोर्ट में डिसरिगार्ड द कॉर्पोरेट वेल and examine the character of persons in real control of the corporate affairs. So, yes, determination of character of company में एक बड़ा important case है. That's a very important case. Daimler Company Limited versus Continental Tire and Rubber Company. Students, market as important. ये एक important case है. इसमें मैं आपको explain करती हूँ कि हो क्या रहा है. इस case में क्या है कि supposedly आपकी company है इंग्लैंड में, ठीक है, आपकी कंपनी है इंग्लैंड में टायर्स मैन्युफैक्चरिंग की, ठीक है, बट आपके जो भी कंपनी के ओनर्स हैं वो है जर्मन्स. सो अ कंपनी वाज इनकॉर्पोरेटेड इन इंग्लैंड टू सेल टायर्स मैन्युफैक्चर्ड बाय अ जर्मन कंपनी. नाउ रियल कंट्रोल ऑफ द कंपनी वॉज इन जर्मन हैंड्स. सो चाहे आपकी कंपनी इंग्लैंड में है बट कंट्रोल किन के हैंड्स में है, जर्मन के हैंड्स में. तो हम कह सकते हैं सो कंपनी इट्स अ जर्मन कंपनी. अब ड्यूरिंग द वर्ल्ड वॉर वन, ड्यूरिंग द वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में क्या था, इंग्लैंड और जर्मन में वर्ल्ड वॉर चल रही थी. नाउ द कंपनी ब्रॉट अ केस टू रिकवर अ ट्रेड राइट. अब जो हमारी जर्मन कंपनी थी जिसको इनकॉर्पोरेट करा गया था इंग्लैंड में, सो उसका एक और कंपनी के साथ एक ट्रेड डेट था जो भी एक इंग्लैंड की ही कंपनी थी. सो द कोर्ट सेड दैट सिंस आपकी जो कंपनी है उसकी ओनरशिप किन के हैंड्स में है, जर्मन के हैंड्स में है, राइट. तो इन दैट केस और ड्यूरिंग द वर्ल्ड वॉर टाइम जब भी ऐसे कंट्रीज में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा होता है या ऐसे आई विल से वर्ल्ड वॉर चल रही होती है, इन दैट केस अगर कोई भी कंपनी की ओनरशिप किसी एनिमी कंट्री के हैंड में है तो इन दैट केस हम यही कहेंगे कि इट इज़ अ जर्मन कंपनी. तो इस केस में कोर्ट ने ये रिजल्ट दिया था कि दैट कंपनी कैन नॉट क्लेम इट्स कंपनसेशन. जो भी उसका ट्रेड डेट है वो रिकवर नहीं कर सकती बिकॉज इट बिलोंग्स टू एन एलियन enemies, it belongs to our enemies. जो कंपनी है चाहे वो इंग्लैंड की ही कंपनी है बट उसकी ओनरशिप किसके हाथ में है, जर्मन के हाथ में. तो इन दैट केस हम ये नहीं कह सकते कि इंग्लैंड में कंपनी है तो कंपनी इंग्लैंड की हुई और उसकी ओनरशिप है वो जर्मन्स हैं, तो ये सेपरेट लीगल एंटिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ वैलिड नहीं होगा. क्योंकि रीजन क्या है, अगर जो भी हमारी कंपनी है वो किसको बिलोंग करती है, हमारी एनिमी. जर्मन की ओनरशिप है चाहे कंपनी इंग्लैंड में है, तो ये दोनों सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है. दे आर वन एंटिटी एंड बिलोंग्स टू जर्मन, राइट. डिटरमिनेशन ऑफ कैरेक्टर ऑफ कंपनी, तो इस पॉइंट कहता है कि हम कैरेक्टर देखेंगे कंपनी का, क्या वो कोई एलियन एनिमी कंपनी कंट्री की तो नहीं है, कोई एनिमी कंट्री से बिलोंग तो नहीं करती कंपनी. अगर कंपनी हमारी किसी एनिमी कंट्री से बिलोंग करती है और अगर उस कंट्री के साथ आपकी वर्ल्ड वॉर चल रही है तो इन दैट केस सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट फॉलो हम नहीं करेंगे. कंपनी एक्टिंग एज एजेंट्स ऑफ द शेयर होल्डर्स. अगर सिनेरियो है जो कंपनी है वो शेयर होल्डर्स की एजेंट है, तो
कभी ऐसा नहीं होता ना, ऑपोजिट होता है, जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो कंपनी के एजेंट होते हैं, शेयर होल्डर्स कभी भी प्रिंसिपल नहीं होते। अगर कभी ऐसा सिनेरियो हो तो इन दैट केस हम सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट फॉलो नहीं करेंगे। बेनिफिट ऑफ रेवेन्यू, अगर आपने टैक्स इवेजन के लिए आपने अपनी बहुत सारी कंपनीज फॉर्म कर दी ताकि आप अपने जो टैक्स है उसको इवेड कर सको, आप बहुत सारे नंबर ऑफ कंपनीज फॉर्म करो एंड देन यू से कि ये तो कंपनी का रेवेन्यू है, ये मेरा रेवेन्यू नहीं है, तो इन दैट केस भी हम सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट फॉलो नहीं करेंगे। जब आप अपने रेवेन्यू को हाइड करने के लिए या अपने टैक्सेस को इवेड करने के लिए कंपनीज फॉर्म करो, evasion of personal and statutory obligation. So again, जैसे benefit of revenue था, वैसे ही अगर आप अपनी कोई भी personal या statutory obligation केस ऑल्सो हम ये नहीं कहेंगे कि कंपनी और जो उसके मेंबर्स हैं वो सेपरेट लीगल एंटिटी है। नेक्स्ट इज अवॉइडेंस ऑफ वेलफेयर लेजिस्लेशन। कोर्ट विल नॉट परमिट रिसोर्टिंग टू डिवाइस ऑफ इनकॉर्पोरेशन ऑफ अ कंपनी टू अवेड वेलफेयर लेजिस्लेशन। सो इसके इस सिनेरियो में भी एक केस है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपकी कंपनी है, जो भी आपकी एक कंपनी है, ठीक है, उसने बहुत सारा प्रॉफिट इस ईयर अर्न करा। अब कंपनी ने प्रॉफिट अर्न करा है तो कंपनी हैज एन ऑब्लिगेशन टू पे बोनस। आपने कंपनी बनाई तब आपकी कंपनी में प्रॉफिट हुआ, तो जो भी प्रॉफिट हुआ तो आपके अपने एम्प्लॉइज को आपको बोनस पे करना है। बट आप क्या अपनी थिंकिंग लगाते हो, आप सोचते हो कि आई डोंट वांट टू पे बोनस, मैं अपने एम्प्लॉइज को बोनस क्यों दूं, मैं क्या करता हूँ, आई मेक एन अदर कंपनी, मैं एक और कंपनी फॉर्म कर देता हूँ ताकि मेरा जो भी बोनस का जो अमाउंट है मुझे पे नहीं करना होगा, बिकॉज मैं अपने प्रॉफिट्स को स्प्लिट करके एक और कंपनी बना देती हूँ, सो दैट मेरा बोनस का जो अमाउंट है वो कम आए और मुझे अपने जो भी एम्प्लॉइज के वेलफेयर के लिए अमाउंट देना था उसको मैं बचा लूँ। तो जब भी आप कोई भी ऐसे केसेस में इन्वॉल्व होते हो या ऐसे केसेस करते हो ताकि आपको अवॉइड करते हो, आप अपना टैक्स बचाने के लिए कंपनी फॉर्म करते हो या आप अपने एम्प्लॉइज को बोनस देने के लिए कंपनी फॉर्म करते हो या कोई आप अपनी ऑब्लिगेशंस को इवेड करने के लिए आप ऐसे ही एक कंपनी फॉर्म कर देते हो, तो वो सारे केसेस में कोर्ट क्या कहता है, लिफ्ट द कॉर्पोरेट वेल। वो कहता है इन दैट केसेस में कोर्ट आपके चेक करेगा कि आपका पर्पस क्या है कंपनी का। अगर आप एक सेपरेट कंपनी बना रहे हो, अगर ये सारे केसेस के लिए बना रहे हो, तो वो कहेगा कि योर कंपनी इज नॉट अ सेपरेट लीगल एंटिटी, जो अगेन अगर आप किसी फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए कंपनी बनाते हो, देन ऑल्सो कंपनी इज नॉट अ सेपरेट लीगल एंटिटी। डाइवर्जन ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी। नेक्स्ट इज डेटर माइनिंग एक्सपर्टीज ऑफ कंपनी। तो ये सारे सिनेरियोज में कोर्ट सेज लिफ्ट कर देता है कॉर्पोरेट वेल। ये सारे सिनेरियोज के लिए अगर आप एक कंपनी बना रहे हो, तो इन दैट केस कंपनी इज नॉट अ सेपरेट लीगल एंटिटी, इट विल बी सेम एज इट्स मेंबर्स। ये तो जो हमारे केसेस थे वो केसेस अंडर जुडिशियल प्रोविजंस थे। अब हम पढ़ेंगे केसेस अंडर स्टैट्यूटरी प्रोविजंस। द कंपनीज एक्ट अंडर स्टैट्यूट प्रोवाइड एक्सप्रेसली द सर्कमस्टांसेस वेयर कॉर्पोरेट वेल ऑफ अ कंपनी इज डिसरेगार्डेड। तो अब हम स्टैट्यूटरी प्रोविजन के अकॉर्डिंग कब कब जो हमारा कॉर्पोरेट वेल है उसको डिसरेगार्ड करते हैं। रिडक्शन इन मेंबरशिप। अगर जो हमने लिमिट पढ़ी कि सिंस पब्लिक कंपनी में मिनिमम 7 मेंबर्स होने चाहिए एंड अ प्राइवेट कंपनी मिनिमम 2 मेंबर्स आर रिक्वायर्ड टू फॉर्म अ कंपनी, सो व्हेनेवर देयर इज रिडक्शन इन मेंबरशिप, जो भी आपका प्रिस्क्राइब मिनिमम अमाउंट है, जैसे इन पब्लिक कंपनी 7 इज द मिनिमम अमाउंट, जब भी इससे लेस हो जाएगा, देन ऑल्सो कॉर्पोरेट वेल जो हम कहते थे दैट अ कंपनी इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम इट्स मेंबर, ये डिसरिगार्ड हो जाएगा। In that case, your members and the obligation of the members and the obligation of the company will be same. जब भी reduction हो जाएगी जो membership में। Next is holding and subsidiary company relationship. So holding company आप समझते हो,
जो कंट्रोल करती है अपने अंडर एक कंपनी को, जिसको हम बोलते हैं सब्सिडरी कंपनी, जिसको कंट्रोल करा जाता है, दैट इज कॉल्ड सब्सिडरी. एंड जो कंट्रोल composition of board of directors of another company, the other company called a subsidiary of the former company and a separate legal entity. So, whenever जो भी holding in subsidiary company का relationship है, अगर उसमें कोई भी changes आ जाते हैं, तो in that case हम corporate veil को lift कर देते हैं. नेक्स्ट इज इन्वेस्टिगेशन इन द अफेयर्स ऑफ अ कंपनी. अगर कोर्ट से ऑर्डर्स आते हैं या कोई भी रीजन से इन्वेस्टिगेशन हो रही है कंपनी के अफेयर्स में, तो हम ये नहीं कहेंगे कि कंपनी इज सेपरेट एंड इसके मेंबर्स जो हैं वो सेपरेट हैं. तो अगर इन्वेस्टिगेशन हो रही है तो मेंबर्स और कंपनी सेम ही रहेगा, ऑब्लिगेशन सेम ही होगी. अगर इन्वेस्टिगेशन होगी तो मेंबर्स आर ऑल्सो इक्विवेलेंट लाइबल. Investigation of ownership of a company, then also directors with unlimited liability. अगर कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं उन्होंने memorandum of association में ही mention करा हुआ है that they have unlimited liability, voluntary उन्होंने बोला है, तो in that case जो भी कंपनी के members हैं और जो कंपनी है they are same. Fraudulent conduct of business, in that case corporate veil फिर से lift होगा अगर आपका business fraudulent purpose के regarding है. Failure to return application money, आपने जिन members को shares allot नहीं करे and उनके जो आपकी application money है आपने उनको repayment नहीं करी, in that case also corporate veil is disregarded. Misrepresentation in the prospectus, in the case of misrepresentation in the prospectus, every director, promoter and every other person who authorized the issue of such a prospectus बनाया जाता है, तो अगर उसमें मिस रिप्रेजेंटेशन है तो हम ये नहीं कह सकते कि प्रोस्पेक्टस कंपनी का है तो कंपनी ही लायबल है. सो इन दैट केस आल्सो हम कॉर्पोरेट वेल को लिफ्ट करेंगे और कहेंगे कि इसमें प्रमोटर्स का, डायरेक्टर्स का, सबका रोल इक्विवेलेंट था, तो दे आर आल्सो लायबल. इसमें कंपनी डिस्टिंक्ट नहीं है, कंपनी और उसके जो भी डायरेक्टर्स हैं, मेंबर्स हैं, दे आर आल्सो इक्वली लायबल. Next is misdescription of name. अगर description of name में भी issue आता है, then also company और इसके members equally liable हैं. Next is liability of promoters for pre-incorporation contract. Promoters will be personally liable for all those pre-incorporation contract. तो इस case में अगर pre-incorporation contract क्या होते हैं, जब भी company form हो रही होती है तो उससे पहले की जो भी documentation formality होती है उसमें promoters भी equally liable हैं. So, the next is Ultra Vires Act. The directors of the company will be personally liable for all those acts which they have done on behalf of the company. जो भी acts हैं, जो directors ने undertake करे हैं, तो उसमें they will be equally liable. हम नहीं कह सकते कि company तो separate legal entity है, so only company is liable. So नहीं, जहाँ पर directors ने personally कुछ acts करे हैं जिनके लिए वो personally liable हैं या company के behalf पर करे हैं, so in that case they are the same entity, they both are directors and the company, they both are equally liable. Last point of the lifting of the corporate veil is liability under the statutes. So there are many other provisions of the company law where director of a company are personally liable for the default in complying with those ही पर्सनली लाइबल है. जैसे अगर प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट, आपने अपनी कंपनी के अकाउंट्स प्रॉपरली मैनेज नहीं करे, दे आर नॉट मेंटेन प्रॉपरली, सो कंपनीज एक्ट कहता है, तो इन दैट केस डायरेक्टर्स जो है कंपनी के, दे आर पर्सनली लाइबल फॉर इट. सो इन दैट केस वी कैन नॉट से कि कंपनी इज अ सेपरेट लीगल एंटिटी, तो कंपनी ही लाइबल है. बिकॉज लॉ कहता है कि कुछ प्रोविजन्स हैं जिनके लिए लाइबल सिर्फ डायरेक्टर्स ही होंगे, पर्सनली लाइबल. सो ये सारे सिनेरियोज थे जहाँ पर कॉर्पोरेट वेल को लिफ्ट करा जाता है, वेयर वी सी दैट कंपनी इज नॉट अ सेपरेट लीगल एंटिटी,
company and the members are same, they both are equally and personally liable for the defaults in the company. Right? I think students, chapter 1 is clear to all. चैप्टर वन हमारा फिनिश हो जाता है जिसमें हमने सब कुछ डिस्कस करा, कंपनी क्या होती है, कंपनी के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, फीचर्स क्या होते हैं, व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ द कंपनी, डिसएडवांटेजेस, डिस्टिंक्शन बिटवीन अ कंपनी एंड अ पार्टनरशिप फर्म, एंड द लास्ट एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमने पढ़ा, किन किन सिनेरियोज में हम लिफ्ट करते हैं कॉर्पोरेट वेल को. सो आई होप योर चैप्टर वन इज क्लियर. So now we'll start with the chapter 2, which is kinds of companies. We have. So it's a very simple and a very easy chapter जिसमें हम पढ़ेंगे कि companies के क्या क्या types होते हैं. So let's start. As per Indian Companies Act 2013, Indian Companies Act 2013 कहता है कि there are two types of companies. One is statutory company and second is registered company. So statutory company कौन सी होती है? Statutory company is a company formed by a special act passed either by the central or state legislature. These companies form not to earn profit but to serve people. So, सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं that there are two types of companies. एक होती है हमारी statutory company and another one is registered company. So students, by statutory company का क्या meaning है? Those companies which are formed by the central or state legislature, जो government companies होती हैं, जो central or state government form करती हैं, and जिनका objective profit making नहीं होता, their objective is to serve people, right? जैसे Reserve Bank of India इसका example है, life insurance company, State Bank of India. So, ये सारे हमारी government companies हैं और इनको हम बोलते हैं statutory companies. Next is registered companies. Registered company कौन सी होती है? Company registered under the Indian Companies Act 2013. These companies are governed and regulated by the provisions of the example, if I have created a company and I have registered it under Indian Company Act, so my company will be called as a registered company. So India mein jitni bhi companies act 2013 mein registered hain, unko hum bolte hain registered companies. Ab these companies mein there are three types of companies. Ab registered company teen types ki ho sakti hai. One is limited by share, second is limited by guarantee, third is unlimited companies. So limited by shares se meaning kya hai students? Limited by shares ka meaning hai that isme jo shareholders ki liability hai wo limited hai to the unpaid value of the shares held by them. Limited by shares se aap samjho ki isme shareholders ki jo liability hai wo limited hai to the amount of unpaid value of the shares. अगर उन्होंने 1,00,000 के shares खरीदे हैं company के, तो उनकी liability सिर्फ उतने shares तक ही limited है. Second क्या होती है? कुछ companies होती है limited by guarantee. Limited by guarantee से क्या meaning है? Limited by guarantee से meaning है section 2 subsection 21 says guarantee company is the company in which liability of each member is limited to such amount as the members may voluntarily undertake. अब limited by guarantee में होता है कि members जो हैं वो voluntarily कहते हैं that हम सिर्फ इतने
हमारी लाइबिलिटी है, हम इस एक्सटेंट तक हम गारंटी देते हैं. तो यहाँ पर मेंबर्स के शेयर्स से कोई कनेक्शन नहीं है कि वो उनके पास कितने अमाउंट का शेयर है. यहाँ पर मेंबर्स की लाइबिलिटी वो वॉलंटियर नेक्स्ट इज अनलिमिटेड कंपनीज. कुछ रजिस्टर्ड कंपनीज अनलिमिटेड कंपनीज होती हैं. तो अनलिमिटेड का क्या मतलब है कि इस केस में मेंबर्स की जो भी लाइबिलिटी है दैट इज अनलिमिटेड. वो कंपनी के एंटायर डेट के लिए, एंटायर कंपनी की सारी लाइबिलिटीज के लिए इक्विवेलेंट लाइबल है. नेक्स्ट का टॉपिक इज प्राइवेट कंपनी. सो अभी स्टूडेंट्स हमने क्या पढ़ा कि कंपनीज दो टाइप की होती हैं, वन इज स्टैट्यूटरी एंड वन इज रजिस्टर्ड. स्टैट्यूटरी जो गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं एंड रजिस्टर्ड कंपनीज विच आर रजिस्टर्ड अंडर द कंपनीज एक्ट. अब रजिस्टर्ड कंपनीज में हमने थ्री टाइप्स पढ़ी, लिमिटेड, अनलिमिटेड, लिमिटेड बाय शेयर्स एंड लिमिटेड बाय गारंटी. अब रजिस्टर्ड कंपनीज में सब हेडिंग्स हैं प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्राइवेट कंपनी क्या होती है वो अंडरस्टैंड कर लेते हैं. सो प्राइवेट कंपनी मीन्स अ कंपनी विच बाय इट्स आर्टिकल रिस्ट्रिक्ट्स द राइट टू ट्रांसफर इट शेयर्स एक्सेप्ट इन द केस द वन पर्सन कंपनी लिमिट द नंबर ऑफ इट्स मेंबर्स टू 200, prohibits any invitation to public to subscribe for any securities of the company. हमें पता है प्राइवेट कंपनी वो कंपनी होती है जिसमें हम शेयर्स ट्रांसफर नहीं कर सकते, जिसमें लिमिट है. प्राइवेट कंपनी की लिमिट कितनी है, नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हो सकते हैं 200, और जिसमें prohibits any invitation to the public, जिसमें हम पब्लिक को सब्सक्राइब नहीं कर सकते शेयर्स, दे आर नोन एज प्राइवेट कंपनी. सो आई होप आपको क्लियर है प्राइवेट कंपनी कौन सी कंपनी होती है, वेयर वी कैन नॉट ट्रांसफर आर शेयर्स, वेयर देयर इज मैक्सिमम कंपनी, राइट. वो प्राइवेट कंपनी है तो वो पब्लिक को क्यों इनवाइट करेगी, इसलिए प्राइवेट कंपनी प्रोहिबिट्स एनी इनविटेशन टू द पब्लिक. सो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कि व्हाट इज अ पब्लिक कंपनी. So section 2 subsection 71 says public company means a company which is not a private company. Agar ek company hai jo private company nahi hai to wo public company hai. A company which is a subsidiary of a company which is not a private company. It means agar koi public company ki subsidiary hoti hai to wo bhi public company hi hoti hai. So a public company must have minimum of 7 members. Public company mein minimum kitne members hone chahiye, 7. The shares of a public company are freely transferable. ये हमें पता है कि public company के shares freely transferable हैं. हम public company है तो हम public को invite कर सकते हैं to subscribe for the shares. और there is no maximum limit on the number of shares. कोई भी limit नहीं है. आपके public company में कितने भी maximum number of shares हो सकते हैं. So I think अब ये भी clear है हमें public company क्या होती है. नेक्स्ट लेट्स टॉक अबाउट ओपीसी. ओपीसी बहुत इम्पोर्टेंट है कि वन पर्सन कंपनी क्या होती है. अकॉर्डिंग टू सेक्शन 2 सब सेक्शन 62 ओपीसी वन पर्सन कंपनी इज अ कंपनी विच हैज ओनली वन पर्सन एज अ मेंबर. एज द नेम सजेस्ट वन पर्सन कंपनी, जिसमें सिर्फ एक ही मेंबर होता है और दैट पर्सन लाइबिलिटी इज लिमिटेड टू वन पर्सन कंपनी. जिसका सिर्फ एक ही मेंबर हो तो वो वन पर्सन कंपनी है. अब इस वन पर्सन कंपनी में जितनी भी लीगल एंड फाइनेंशियल लाइबिलिटी है इज लिमिटेड टू द कंपनी ओनली एंड नॉट टू दैट पर्सन. अब वन पर्सन कंपनी है तो जो वन पर्सन है, जो कंपनी का मेंबर है, तो वो लाइबल नहीं है कंपनी की लाइबिलिटीज के लिए. सिर्फ कंपनी ही लाइबल है. सो चाहे वो वन पर्सन कंपनी है, देन ऑल्सो द लाइबिलिटी ऑफ द मेंबर इज लिमिटेड. The name of one person company shall include the word OPC,
within the bracket. Agar koi company, one person company hai na, say suppose the company name is XYZ. So agar wo one person company hai, to uske bracket mein OPC zarur likha hoga. It is important. Law says, as per the Indian Companies Act says, agar koi bhi one person company hai, to uske name ke aage bracket mein one person company mention hona chahiye. So I hope आपको ये clear है कि one person company क्या है जिसमें सिर्फ one person ही member है. Next our topic is holding and subsidiary companies. So holding company क्या होती है and subsidiary company क्या होती है? हमने अभी discuss करा a company which controls the other company. जो company किसी कंपनी को कंट्रोल करती है दैट इज नोन एज द होल्डिंग कंपनी. एंड सब्सिडरी कंपनी क्या होती है? द कंपनी सो कंट्रोल, जिस कंपनी को आप कंट्रोल करते हो दैट इज नोन एज अ सब्सिडरी कंपनी. नेक्स्ट टॉपिक इज relation to another company means a company in which that other company has a significant influence but which is not a subsidiary company. ये students बहुत आराम से understand करेंगे कि associate company क्या होती है. अगर मेरी company है XYZ and your company is ABC, I say that XYZ is my company and my associate company is ABC. Associate company आपकी subsidiary नहीं होती. Subsidiary का तो हमें बत्तम पता है कि जिसमें जो भी holding company है वो subsidiary को control करती है, तो वो subsidiary होती है. But associate company में क्या role होता है? अगर मेरी XYZ company है and मैं कहती हूँ that ABC is my associate company, तो इसका मतलब है कि उसमें मेरा significant influence है. उसमें मेरा सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का क्या मतलब है कि उसके अंदर मेरा कंट्रोल है, दैट आई हैव कंट्रोल इन दैट कंपनी. और कितना कंट्रोल है? एटलीस्ट 20% ऑफ टोटल वोटिंग पावर और ऑफ बिजनेस डिसीजंस. एसोसिएट कंपनी का मीनिंग है कि आपका किसी कंपनी में या तो आपके पास एटलीस्ट 20% की वोटिंग पावर है. आप 20% आपके डिसीजंस की आपके पास राइट है, 20% के डिसीजंस आप ले सकते हो या आपके पास वोटिंग पावर है, तो आप कह सकते हो कि दैट कंपनी इज एन एसोसिएट कंपनी ऑफ योर्स. अगर मैं कहती हूँ दैट माय कंपनी इज एन एसोसिएट कंपनी ऑफ योर कंपनी, तो इसका मतलब है कि आपके पास मेरी कंपनी में 20% का सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है, मतलब 20% की वोटिंग पावर है आपके पास, या आप 20% के बिजनेस डिसीजंस ले सकते हो. आई होप इट इज क्लियर. नेक्स्ट इज आर स्मॉल कंपनी सेक्शन 2. Does not exceed rupees 50 lakh or such higher amount as may be prescribed. So, जिस कंपनी की पेड अप शेयर कैपिटल 50 लाख तक है और जिसका turnover of which as per its last profit and loss account does not exceed 2 crore. So, जिनकी पेड अप शेयर कैपिटल does not exceed 50 lakh और जिनका turnover is not more than 2 crore, so they are called as small company as per Indian Companies Act 2013. Next is dormant company. So next is dormant company. Dormant company हम किसको बोलते हैं? Inactive company. So अगर आपकी कोई भी कंपनी है जिसको आपने सिर्फ फॉर्म करा है फॉर द पर्पस या किसी फ्यूचर प्रोजेक्ट के लिए फॉर्म करा हुआ है, या आपने इसको सिर्फ किसी एसेट को होल्ड करने के लिए जिससे कोई भी आप सिग्निफिकेंट बिजनेस ट्रांजैक्शंस नहीं कर रहे, या कंपनी दैट इज नॉट एक्टिव, उसका कोई भी बिजनेस ऑपरेशंस नहीं है, आपने उसको फॉर्म करा है अपने किसी फ्यूचर प्रोजेक्ट के लिए, सो हम कहते हैं डॉर्मेंट कंपनी क्या होती है? हमारी इनएक्टिव कंपनीज. Next is government company. So government company section 2 subsection 45. Government company means a company in which not less than 51% paid up capital is held by the central government, state government, partly by central or state government. So government company mein hamesha always remember
सपोजिटली मेरी कंपनी है, ठीक है, माई कंपनी नेम इज एक्स वाई जेड लिमिटेड. अब इस कंपनी में मुझे गवर्नमेंट ने कहा कि आई वॉन्ट 52% ऑफ पी percent is with myself. So, जब भी more than 51% government के पास हो जाता है, तो वो company को हम बोलते हैं government company. So, in which not less than 51%. So, इसका मतलब है minimum 51% paid up capital अगर central government के hands में है या state government के hands में है या partly center and state में है, so that company is known as a government company. Minimum 51% of the paid up share capital, government ke paas 51% bhi holding honi chahiye. So second last topic is foreign company. So as per section 2 subsection 42, foreign company kaun si hoti hai, means a company incorporated outside India which has place of business in India, whether by itself or through an agent, physically or through electronic mode, and conducts any business activity in India in any other manner. Foreign company hai jo incorporated hai, means jo registered kahan par hai, India se bahar. Ab India se bahar jo bhi company incorporated hai, hum usse foreign company bolenge, theek hai? Chahe unka place of business is in India. अब आप जैसे देखते हो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, सो दे आर फॉरेन कंपनीज, बट वो उनका बिजनेस तो इंडिया से भी हो रहा है, दे हैव देयर ऑफिसेज हेयर आल्सो एंड कंडक्ट एनी बिजनेस एंड एक्टिविटी इन इंडिया. तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि उनका बिजनेस कंडक्ट कहाँ पर हो रहा है, अगर कंपनी इनकॉर्पोरेटेड इंडिया से बाहर है, बाहर ही रजिस्टर्ड हुई है, तो दे आर नोन एज फॉरेन कंपनी, नो मैटर वेयर द प्लेस ऑफ बिजनेस इज. So our last is illegal association. हम क्या illegal association of more than the prescribed number of persons which carries a business without being registered under any law, thus an association will be termed as an illegal association. अगर आप किस चीज को बोलोगे एक इलीगल एसोसिएशन है, फॉर एग्जाम्पल प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम 200 मेंबर्स आर अलाउड, ठीक है, आप एक कंपनी खोली हुई, आपने एक प्राइवेट कंपनी स्टार्ट करी हुई है इन विच यू हैव 500 मेंबर्स, सो इट इज एन इलीगल एसोसिएशन. प्रिस्क्राइब नंबर 200 है, मिनिमम मैक्सिमम 200 की लिमिट है, और आपके 500 प्राइवेट कंपनी में मेंबर्स हैं, सो हम कहेंगे this kind of association or this kind of company, it's an illegal company or it is an illegal association. The association consists of more than 50 members. The association is formed for carry on any business with the objective of earning profit. The association is not registered as a company under the Companies Act. अगर आपके prescribed numbers से ज़्यादा members हैं और आपने profit making के लिए बिजनेस स्टार्ट करा हुआ है और आपने कंपनी को रजिस्टर भी नहीं कराया कंपनीज एक्ट में, सो इन दैट केस सच काइंड ऑफ एसोसिएशन ऑफ पर्सन इज नोन एज इलीगल एसोसिएशन. सो आई होप स्टूडेंट्स आपको सेकेंड चैप्टर काइंड ऑफ कंपनी क्लियर है. सो नाउ आई थिंक आई कैन टेक योर डाउट्स. यू कैन पोस्ट ऑल योर क्वेरीज. Student, you can post all your queries in the question and answer section and I will answer your doubts. Has the notes of last class and for the topic lifting of the corporate veil. Use this link, copy this link. This link is for chapter 1 notes of company law topic company meaning and characteristics. For today's notes or for today's PPT, I will also share a link in the next class.
Now I can answer your queries. I have shared the PDF of the last class. Yes, one person company भी होती है, that is also possible, जिसमें only one member होता है. जैसे हम कहते हैं ना sole proprietorship, अगर आप sole proprietor हो, आपका अपना business है, तो आप अपने business के आप अपनी one person company भी register कर सकते हो. जैसे proprietorship में भी ये होता है that आपका अपना single owner business है, तो आप अपने single owner person भी अपनी company अब form कर सकते हैं. This subject is company law. I have already shared the PDF of last class. Use that link. Yes, you have to write cases in your answers. Students, law में cases are very important. जो भी important cases हैं, जैसे आज हमने lifting the corporate veil में Daimler Company Limited को discuss करा, highlight करा, तो वो एक important case है. Cases are important. They have कुमार book है जिसको आपको refer करना है. जो भी बुक में बॉक्सेस में डिटेल्ड है वो सारे केसेस हैं, वो एग्जांपल्स हैं, वो इलस्ट्रेशंस हैं आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए. अब जितने केसेस पढ़ोगे आपको ज्यादा समझ आएगा कि वो क्या टॉपिक है. बुक के अनिल कुमार चावल. ओके, कैन यू प्लीज एक्सप्लेन डोरमेंट कंपनी. सो डोरमेंट कंपनीज आर इनएक्टिव कंपनीज. जैसे आपने अपने किसी फ्यूचर प्रोजेक्ट के लिए कंपनीज फॉर्म करी है, ठीक है, जिसमें आपको अभी कोई सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शंस अभी नहीं करनी, या आपने एसेट होल्ड करने के लिए सपोजिटली डीएलएफ हैज अ बिजनेस ऑफ रियल एस्टेट. आपने सुना है ना डीएलएफ के रियल एस्टेट बिल्डिंग का बिजनेस है. दे डू सेल परचेज ऑफ बिल्डिंग्स, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी. सो नाउ अपने एसेट्स को होल्ड करने के लिए अगर उन्होंने अब कोई एक अपने बिजनेस में एक न्यू ट्रांजैक्शन करी है, उन्होंने कोई एक न्यू प्रॉपर्टी या न्यू लैंड एक्वायर करी है, सो इन दैट केस उनको अपने एक न्यू कंपनी उन्होंने फॉर्म करी जिसको बोलते हैं डोरमेंट कंपनी, अपने एसेट को होल्ड करने के लिए, ताकि उनको पता है कि ये मेरा अभी मेरा मेरे को अपना बिजनेस में इसको अपने करंटली इसका यूज नहीं है, ये जो मेरी प्रॉपर्टी है मैं इसको अभी होल्ड करना चाहता हूँ. आई विल डू माय बिजनेस आफ्टर 6 months ऑन दैट. सो अपने एसेट्स को होल्ड करने के लिए आप एक डोरमेंट कंपनी बना देते हो, ठीक है, जो इनएक्टिव रहती है, जिसमें आपके उस कंपनी में उसके सारे एसेट्स पार्क हो जाते हैं. सो डोरमेंट कंपनी इज एन इनएक्टिव कंपनी जिसमें आपकी सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन जो बिजनेस की नहीं होती, आप अपने एसेट्स को उसमें होल्ड कर लेते हो, पार्क कर लेते हो, और जो भी आपके फ्यूचर ट्रांजैक्शन है या कोई भी आपका फ्यूचर प्रोजेक्ट है उसमें आप उसको यूटिलाइज करते हो. होल्डिंग कंपनी कौन सी कंपनी होती है जो अपने अंडर एक सब्सिडरी कंपनी को कंट्रोल करती है. जैसे कह सकते हो आप एक प्रिंसिपल कंपनी है, उसके अंडर जितनी भी कंपनीज है उनको हम सब्सिडरी कंपनी बोलेंगे. सब्सिडरी कंपनी क्या होती है, जिसको हम कंट्रोल करते हैं, एंड जो कंपनी किसको कंट्रोल करती है, जिसके पास पावर होती है, उसको हम बोलते हैं होल्डिंग कंपनी. होल्डिंग कंपनी इज अ कंपनी दैट कंट्रोल्स द अनदर कंपनी. One person company is a company which has only a single member. OPC के बारे में means जिसमें single member होता है और जिसमें liability जो होती है वो company की होती है, member पे नहीं होती. चाहे एक member है but जितनी भी financial या legal liability है वो company पर जाती है, because there is a distinction between a company and its members. All right.
व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन पब्लिक कंपनी एंड अ गवर्नमेंट कंपनी. देखो गवर्नमेंट कंपनी में 51% से ज्यादा होल्डिंग गवर्नमेंट की है, तो वो गवर्नमेंट कंपनी है, उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के पास राइट्स है. वेरज इन पब्लिक कंपनी जितनी भी शेयर होल्डिंग है वो पब्लिक के पास है, तो यहाँ पर गवर्नमेंट का रोल नहीं है. यहाँ पर पब्लिक नॉर्मल पर्सन, जैसे आप लोग आपने सुना होगा शेयर्स परचेज करते हैं, कोई रिलायंस के ले रहा है या कोई टाटा कंसल्टेंसी का ले रहा है, तो जब पब्लिक के पास शेयर होल्डिंग है, पब्लिक के पास कंपनी के शेयर्स हैं, तो वो पब्लिक कंपनी है. गवर्नमेंट कंपनी वो है जहाँ पर गवर्नमेंट के पास मेजर होल्डिंग है, मोर देन 51%. लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल, एक बार दोबारा समझा देती हूँ. लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल को समझने के लिए ना केसेस आप लोग पढ़ोगे, बट लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल में एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि हमने पढ़ा कि जो कंपनी है और जो कंपनी के मेंबर्स हैं ये सेपरेट एंटिटी हैं. बट लिफ्टिंग ऑफ द कॉर्पोरेट वेल कहता है कि कुछ सिनेरियोज ऐसे हैं जहाँ पर हमारे को इस फैक्ट को लिफ्ट करना होता है, इस फैक्ट को हटाना होता है, जहाँ पर हम कहते हैं कि जो कंपनी है एंड जो कंपनी के मेंबर्स हैं दे बोथ आर सेम एंटिटी. जो कंपनी चला रहा है, जैसे जर्मन कंपनी चला रही है और कंपनी इंग्लैंड की है, तो हम ये नहीं कह सकते कि कंपनी इंग्लैंड की है और कंपनी को रन जर्मन्स कर रहे हैं, तो ये दोनों डिफरेंट है. नहीं, दे बोथ आर सेम. कब सेम है? इनके कुछ सिनेरियोज हैं. अगर कंपनी हमारे किसी एनिमी कंट्री के पास ओनरशिप है, या किसी फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए आपने कंपनी फॉर्म करी है, या आपने टैक्स इवेजन के लिए कंपनी फॉर्म करी है, या आपने अपने एम्प्लॉयज को वेलफेयर जो उनको बोनस देना था उसको इवेड ना देने के लिए कंपनी फॉर्म करी है, सो इन दैट सिनेरियोज हम लिफ्टिंग ऑफ द कॉर्पोरेट वेल को फॉलो करते हैं. जब हम कहते हैं कि दे बोथ आर सेम, कंपनी अलग नहीं है, कंपनी और कंपनी के जो ओनर्स हैं, मेंबर्स हैं, वो सेम है. जो भी ये फ्रॉडुलेंट पर्पसेस के लिए कंपनी बनाई जा रही है, इसको एट द एंड, एट द बैक एंड कंपनी के मेंबर्स ही कर रहे हैं. व्हाट इज कंपनी लॉ? के प्रोविजंस बताती है कि कंपनीज एक्ट में क्या कंपनी होती है, क्या कंपनी के लिए मेंबर्स के कितनी रिक्वायरमेंट है, क्या प्रोविजंस है, फीचर्स, स्कोप, एडवांटेजेस. तो जब तक हमें नॉलेज नहीं होगी कि कंपनी में क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या कंपनी के रोल हैं, क्या राइट्स हैं, क्या एडवांटेजेस हैं, तो ये कंपनी लॉ में हम सारा कंपनीज एक्ट 2013 पढ़ रहे हैं. Any other doubt? I think most of your doubts I have resolved. Any other thing? You can post it in your question and answer section. Let me know any other doubt you have. Don't worry, last class के notes के लिए I have shared the link. आज का जो topic था हमारा kinds of company की जो भी मैंने PowerPoint presentation बनाई हुई है, I will share its link in the next class definitely. Don't worry, आपको सारे notes मिल जाएंगे. Total chapter, you have total 13 chapters as per this book. As per Anil Kumar book of company law, you have total 13 chapters. So my strategy will be to touch upon to do important topics of each chapter in every class. Since this class, open your notes and revise chapter 1. Go through the important cases, so आपको clear हो जाएगा. Yes, जब government के पास minimum 51% की shareholding होगी, then it will be called as a government company. Minimum limit is 51% की shareholding होनी चाहिए, not less than that. 50% होगा, then it will not be called as a government company.
देर आर ऑल्सो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स. अब जो आपका सेकेंड चैप्टर है काइंड्स ऑफ कंपनी में टॉपिक है कन्वर्जन ऑफ पब्लिक इंटू प्राइवेट, प्राइवेट इंटू पब्लिक. ये सारे टॉपिक्स आपको गो थ्रू करने होंगे इन चैप्टर नंबर टू. फॉर चैप्टर नंबर टू मैंने आपको एक ब्रीफिंग दिया है कि हमारे पास कौन से टाइप के कंपनीज हैं. तो इट डजंट मीन कि आपका चैप्टर टू यहीं फिनिश हो जाता है. देर आर लॉट ऑफ थिंग्स अंडर इट जो आपको गो थ्रू करनी होंगी. गो थ्रू दैट वंस. जो भी डाउट्स होंगे या जो भी जिस भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम होंगी आई विल डिस्कस इट इन द नेक्स्ट क्लास. Harsh, your doubt is conversion of private into public. I'll say go through it once, go through the notes of it. If it is not clear, then I'll take this in the next class. Anil Kumar is not available, then I'll say go for JP Sharma. JP Sharma bhi suggested readings mein hai aapke paas. Otherwise, I'll say ki I'll share the notes also. मैं आपको पूरे पूरे नोट्स भी भेज दूंगी चैप्टर टू के भी पीपीटी के साथ. तो आप नोट्स को ही गो थ्रू कर लोगे, दैट विल आल्सो बी सफिशिएंट. डोंट वरी. आई थिंक आई हैव रिजॉल्व. ट्वेल्थ ऑफ नवंबर फॉर नेक्स्ट क्लास ऑफ कंपनी लॉ. सो ऑल द बेस्ट एंड Thank you.